देखिए, अब स्थिति जो है वो अंडर कंट्रोल है। अभी जो लोग हैं जिनको उपचार दिया जा रहा है, सीरियसली इंजर्ड पेशेंट्स की संख्या 10 है, जिनमें से 8 को गोंडा के ज़िला अस्पताल और यहाँ रेलवे का एम्पैनल जो लोकल अस्पताल है उसमें अच्छी सुविधाएं दी जा रही हैं और उनका ट्रीटमेंट किया जा रहा है। 2 लोग जो गंभीर रूप से, बहुत अति गंभीर रूप से घायल हैं, उनको लखनऊ में उपचारित किया जा रहा है। और निरंतर हम लोग खुद भी गए थे और लगातार लखनऊ वालों से भी संपर्क करके उनके उपचार की जो वो है प्रोग्रेस उसको लिया जा रहा है। और जो नंबर ऑफ़ पीपल हु डाइड, डिसीज़्ड की संख्या अब कुल मिला के 4 है और उन सभी की फैमिलीज़ से संपर्क किया जा रहा है और बॉडीज़ जो हैं उनको पोस्टमार्टम के लिए उनके परिजनों के विज़िट के उपरांत किया जाएगा। कब तक ये रूट बहाल हो जाएगा? रेलवे के अधिकारियों से कुछ वार्ता हुई होगी आपकी? देखिए, रूट बहाली के कार्य जो हैं वो रेलवेज़ के द्वारा निरंतर किए जा रहे हैं। वैगन्स अभी पटरी से हटा लिए गए हैं और पटरी पर भी सुधार की दृष्टिगत जो कार्य हैं वो किए जा रहे हैं। आज लेटर हाफ में इवनिंग तक इस ट्रैक को बहाल होने की सूचना हमें रेलवे ने दी है। कोई जांच भी गठित की गई है क्या? कोई ऐसी जांच? जांच रेलवे के स्तर से गठित की गई है।